काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक पैन, उसमें डालेंगे 2 कटोरी पानी या 2 कप पानी भी आप डाल सकते हैं। फिर उसे हम गैस पर रख देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, उसके बाद हम डालेंगे कुछ लौंग, साथ में हम डालेंगे इसमें अदरक कूट के 1 इंच टुकड़ा, काफ़ी रहेगा। फिर मैंने इसमें डाली है काली मिर्च का पाउडर, क्योंकि मेरे पास काली मिर्च खड़ी हुई नहीं थी तो मैंने पाउडर डाल दिया है। और इसको बॉईल होने देंगे। इतना बॉईल करना है कि ये सूख के आधा हो जाए। और ये मैंने गुड़ डाल दिया है पीस कर, अगर आप खड़ा डालना चाहें वो भी डाल सकते हैं। और इसको पकने दीजिए ताकि ये सूख के आधा हो जाए। और ये जो काढ़ा है आपके बुखार, जुकाम, सर्दी, खांसी, इसके लिए बहुत ही बेस्ट होता है। तो ये घर पर ही आप बना सकते हैं। तुलसी भी ज़रूर डालिए, मेरे पास तुलसी के पत्ते नहीं थे इसलिए मैंने नहीं डाले, पर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। ठंडा होने के बाद थोड़ी सी इसमें हल्दी डालिए और फिर छान लीजिए और पीजिए। फिर देखिए रिज़ल्ट आप खुद